सभी को नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अंकुश पोल्ट्री चैनल पर। आप देख सकते हो एक दिन का बच्चा है और ब्रूडिंग कितनी बेस्ट कर रखी है। आज बाहर का मौसम भी थोड़ा गर्म है और मैं आपको दिखाता हूँ बार बार से जाके। ये बिल्कुल परफेक्ट बर्तन 3000 चूजा है और ये सहारनपुर के पास चलोली गाँव नागड़ में पड़ा है जी। अपना ग्लैंको का कृष्णा का बच्चा जी। ये देख सकते हो आप, इंटीग्रेशन जो फार्म है नदीम पोल्ट्री फार्म। ये आप मैनेजमेंट देख सकते हो जी। बर्ड पूरा एक्टिव है, फुल बर्ड में पूरी एनर्जी भरी हुई है। देख सकते हो आप, ये चिक्स बहुत बढ़िया क्वालिटी का है जी। ये आप फार्मर की मैनेजमेंट देख सकते हो जी। आपको दिखा देते हैं जी। ये यहाँ से देखो जी, पूरा चिक्स बहुत बढ़िया मैनेजमेंट कर रखी है जी। बर्ड में बर्ड एक्टिव है। सबसे मेन चीज़ टेम्परेचर और बर्तन का पूरा होना है, जो कि आप देख सकते हो बिल्कुल मेंटेन कर रखा है बर्तन भी और अपना टेम्परेचर भी, बर्ड की एक्टिविटी फुल। अब इसमें जी हम बीच में पार्टीशन लगाएंगे, 2 पार्टीशन लगवा के 3 पार्ट बना देंगे इसके, ताकि बर्ड की रनिंग ज़्यादा लंबी ना हो और बर्ड खा के आराम से वहीं बैठ जाए और वहीं पे रेस्ट करे, ताकि वज़न ज़्यादा से ज़्यादा आए। हमारा पर्पज़ पहले दिन से ही बर्ड का वज़न ज़्यादा आए और फीड कम खाए, कम कॉस्ट में तैयार होए। मेन मकसद हमारा यही है। इसी मकसद के लिए हम जी फार्मर को भी बताते हैं। यही मकसद है जी हमारा और फार्मर का भी, ताकि फार्मर को भी ज़्यादा से ज़्यादा पैसा मिले। और अपना देख सकते हो जी, बर्ड खा पी के अगर बैठेगा वहीं तो बहुत बढ़िया रहेगा। अभी हम इसकी ऑन द स्पॉट इसी टाइम पे 3 पार्टीशन कराएंगे जी और IBH का इंजेक्शन इस पर अभी करवाएंगे, ताकि आगे जाके समस्या ना आए। आप देख सकते हो बर्ड को जी, अभी इसके में पार्टीशन करवाएंगे हम। और जो भी इसमें आगे की व्यवस्था होगी, IBH इंजेक्शन लगाने के बाद कुछ टाइम के लिए इसको 2, 2.5, 3, 4 घंटे जो भी होएगा उसमें नॉर्मल पानी चलवा के, उसके बाद फिर इसमें 2 दिन लगातार मल्टीविटामिन और किडनी फ्रेशर और न्यूरोविन फोर्ट की टैबलेट इसमें देंगे हम, ताकि बच्चे के में कैल्शियम भी भरपूर बनी रहे। आप देख सकते हो बर्ड की एक्टिविटी। देखो बर्ड देखो जी, जो अब पहले चूजा यहाँ से वहाँ गया, अब चूजा वहाँ से यहाँ आ रहा है। इसकी लंबी रनिंग हो रही है, जिसके कारण हम इसमें पार्टीशन करा रहे हैं। ये पार्टीशन लगाना बहुत ज़रूरी है। अब लंबाई हो गई है इसकी, तो लगभग 70 फुट लंबाई है और अब इसमें 2 पार्टीशन लगा के 3 पार्ट में डिवाइड कर देना इसको, ताकि बर्ड की रनिंग ज़्यादा ना हो। पीछे से आगे आया बर्ड, आगे से फिर पीछे चला गया और पीछे से फिर अब दोबारा आगे आ रहा है। आप देख सकते हो, दोबारा देखो यहाँ से चूजा वापस आ रहा है। इसलिए पहले दिन पार्टीशन लगाना बहुत ज़रूरी है। 1 हफ्ते तक तो पार्टीशन लगा के रखे। और कई फार्मर तो राउंड ब्रूडिंग कर देते हैं। राउंड ब्रूडिंग हम नहीं करते जी, हम सादी ब्रूडिंग करते हैं। लेकिन इसमें पार्टीशन लगाना बहुत ज़रूरी है, ताकि बर्ड की रनिंग जितना हो सके कम, बर्ड एक्टिव रहे, खाए पिए और आराम करे, ना कि रनिंग करे। रनिंग नहीं करवानी है बर्ड की। जितना हो सके बर्ड को 2-3 योग खोलने के लिए गुड़, मीठा सोडा और सिरके का इस्तेमाल करें। गर्मी बहुत ज़्यादा है। 1000 बच्चे पे 1 किलो गुड़, मीठा सोडा 1 ml 1 लीटर और मीठा सोडा जो है 50 ग्राम 1000 बच्चा, और सिरका देना है जी हमने 1 ml 1 लीटर के हिसाब से। और ये लगभग 2 से 4 घंटे के पानी में देना है, क्योंकि गुड़ ज़्यादा लंबे टाइम तक ड्रिंकरों में रहेगा तो गुड़ का पानी खट्टा हो जाएगा और बच्चा पानी छोड़ देगा। पानी जहाँ पे छोड़ा फीड वहाँ कम खाएगा। अगर बच्चे ने फीड कम खाई तो वज़न कैसे आएगा। वज़न हमारा पर्पज़ मेन है, कम खा के, कम दाना खा के, और वज़न ज़्यादा से ज़्यादा आना चाहिए। देखो जी दोस्तों, अब बच्चा उधर फार्मर आया है, तो अब वहाँ फार्मर ने बोलना शुरू करा, तो यहाँ पे से बर्ड आगे जाना शुरू कर दिया है। ये रनिंग कर रहा है ना बर्ड, ये बहुत ही नुकसानदायक है। इसलिए हम इसको ऑन द स्पॉट अभी पार्टीशन कराएंगे। बाकी की वीडियो कल करेंगे जी। और जो हमारा सत्येंद्र गोपालपुर का फार्म है वो कल हो जाएगा जी, 19 से 20 दिन का। कल उस पर भी एक वीडियो बनाएंगे। 2 दिन से नहीं आ रही है, मैं घर गया था छुट्टी, तो अभी मैं आ गया हूँ। आज हमारा नदीम भाई का 1 दिन का चिक्स हो गया है। कोई भी भाई अगर
अपना खुद का बच्चा पालता है, प्राइवेट बच्चा पालता है पर्सनल, तो वो अगर फीड किसी भी कंपनी खरीदता है XYZ, उससे नहीं कोई मतलब, लेकिन अगर वो संतुष्ट नहीं है तो एक बार कृष्णा कंपनी की फीड का रिजल्ट देखे। कोई भी उसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, क्वालिटी में एक नंबर की फीड है। अगर एक बार आप यूज़ करोगे तो बार बार ही आप ढूंढोगे। शॉर्ट वीडियो में इसमें बनाएगी, और उसमें जब शॉर्ट वीडियो डालूंगा तो उसमें कमेंट में अपना नंबर दे देना, या कमेंट कर देना जी, मैं अपना नंबर दे दूंगा। आपको फीड कैसे मिलेगी, डिस्ट्रीब्यूटर का नंबर दे देंगे जी, आपको प्रोवाइड करा दिया जाएगा। लेकिन एक बार ज़रूर यूज़ करो आप कृष्णा कंपनी की फीड। सभी को धन्यवाद जी। बाकी वीडियो कल आएगी, इसकी भी एक बना देंगे जी, और कल सतेंद्र गोपालपुर जो 20 दिन का बच्चा होने वाला है हमारा, उसकी भी एक वीडियो ज़रूर बनाएंगे। सभी को धन्यवाद।